अरे घूम रहे, ये देख ट्रेन आ गई है। अरे ये तो हमारे गांव में आ गई है। यहाँ से ट्रैक्टर हमने ले, ओ नो, यहाँ से ट्रैक्टर लेकर जाना था। अब क्या करें? ओहो, ये देखो, ओहो, बारहसिंगा बैठा है, बारहसिंगा बैठा है। हमने यहाँ से मटेरियल लेकर जाना था, पुल बनानी थी, उठ गया, उड़ा दिया ट्रैक्टर से, उड़ा दिया, उड़ा के रख दिया ट्रैक्टर से। अब हम इस पे सामान लोड करेंगे और जाएंगे वहां पर पुल बनाकर वहां से गुजरेंगे। ओके ओके, कोशिश करते हैं, सारी कोशिश करते हैं कि वहां से आसानी से निकल जाएं। ओके, ये हमने रख ली। ओ नो, ट्रैक्टर को आग लगी है। समझ नहीं आ रही कहाँ पे आग लगी है। नहीं, ट्रैक्टर को नहीं लगी, ट्रैक्टर को लग रहा है कि नहीं लगी। ये तो हाँ, ट्रैक्टर बच गया, ये तो साथ में थी, खत्म हो गई। ओके ओके, अभी हम देखते हैं कैसे पुल बनाएंगे। यहाँ पे हमने मटेरियल सारा रख लिया है। ये हमारा मटेरियल उतर रहा है, मशीन भी उतर गई है और यहाँ पर हम बड़ा सा पुल बनाएंगे। पुल बनाने के लिए पहले लोहे के हमने रॉड भरे, फिर हम मिक्सचर अब तैयार करेंगे। ये हम मशीन में मिक्सचर डाल रहे हैं, सीमेंट डाल रहे हैं, बजरी और सीमेंट और रेत और पानी, ये चीजें अब हमारी मशीन हिला रही है, इसको मिक्स कर रही है। अब हम बंद करते हैं क्योंकि हमारा गारा तैयार हो गया है। तैयार हो गया तो अब हम इसको लगाएंगे। ये हमने इसमें डाल दिया। वाह, कैसा मजे का लग रहा है, इतना गाढ़ा मटेरियल। अभी देखना, ये हमने पुल के ऊपर गिरा दिया। अभी और भी लेके आएंगे क्योंकि बहुत सारा सामान हमें यहाँ से गुजारना है, तो पुल को हमें मजबूती से बनाना होगा और इसको बड़ा ही मजबूत रखना होगा, नहीं तो ये पुल टूट जाएगा। ऐसा मैं नहीं होने दूंगा, मैं ऐसा काम करूंगा कि आप देखना, ये पुल तो 100 साल नहीं गुजरेगा, सही बिल्कुल अपनी जगह पे साकन खड़ा रहेगा। आप दोस्तों ने मेरा चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और बेल के आइकन को नहीं दबाया तो जल्दी से दबा लो, क्योंकि ओ देखो 3-4 ट्रॉलियां हम एक साथ गुजारेंगे और देखना कितने मजे से गुजरा है। ओ नो, ट्रेन आ रही है और शेर बैठा है। क्या करूं मैं इसको, क्या करूं? शेर न देख ले, शेर न देख लिए, शेर ने लेकिन गुजर गई। अब हमारी ट्रेन गुजर गई, कुछ मसला नहीं बना। ओके ओके, ये हमारी ट्रेन आ गई, इस पे हमारा काफी सारा सामान आ रहा है और सामान जो है वो हम अब यहाँ पर उतार लेंगे। ओ नो, ये तो ट्रेन आ गई है और सामने से सारा दरवाजा बंद है, सारे फाटक बंद है। रेड सिग्नल चल रहा है। ओके, उठ गया है रेड सिग्नल। अब तो मैं इसको आसानी से लेकर जा सकता हूँ, अभी तो कोई टेंशन नहीं। और प्यारे बच्चों, यहाँ पे हमारे शेर भी होते हैं, आर्मी अटैक भी होता है, कहीं वो ना हो जाए क्योंकि ये हमारा डेरा। नो, ये देखो इतने सारे शेर हमारे डेरे पर बैठे हुए हैं। ओके ओके, थोड़ी देर बाद हम आए हैं तो अभी वो सारे जा चुके हैं। ये हमारा डेरा वीराने में है और यहाँ पर बहुत ज्यादा शेर और जंगली जानवर आ जाते हैं। जब जंगली जानवर आते हैं तो हमें प्रॉब्लम बनती है। और ये देखो, इसको थोड़े से पैसे देकर हम यहाँ से किराए पर ये चीजें लेकर जा रहे हैं। अब हम इन चीजों से अपना सामान बनाएंगे और बहुत सारी चीजें सबको किराया दे दिया है और यहाँ से अब हम लोडिंग कर रहे हैं और हम चीजें लेकर जा रहे हैं क्योंकि हमें सारी चीजों की जरूरत है और ये हमने चीजें ले ली। ओके ओके, ये हमारी फसल है और अब हमारी फसल जो है वो तैयार हो रही है और हम इस जैसी और भी फसल बनाएंगे, लेकिन उसके लिए हमें बहुत सारा अभी काम करना है। वो काम क्या करना है?
वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ओ नो, आर्मी ने अटैक कर दिया, आर्मी ने अटैक कर दिया। बच गए लेकिन बच गए हैं हम। ओ नो, आर्मी का एयरक्राफ्ट गुजरा लेकिन हम बाल बच गए, बाल बचे हैं हम। और अब हम दोबारा यहीं से ट्रेन की जगह से गुजर रहे हैं और इतनी जल्दी में हैं। ओ इतना बड़ा चील, और ये क्या आ गया, ये तो जहर फेंक रहा है। लेकिन ये चला जाए। हमने जैकेटें पहनी हुई हैं, बुलेट प्रूफ जैकेटें पहनी हुई हैं, ताकि हमारा कोई भी कुछ बिगाड़ ना सके। और ये हमारा खेत अभी वीरान पड़ा है, इसमें हम बहुत सारा काम करेंगे। अभी देखना कैसे हम इस पे काम करते हैं। ये हम इससे हुक निकाल रहे हैं और सामान की अनलोडिंग। ओ नो, आर्मी ने ड्रोन भेज दिया। और ये ओके, बच गया। ये हम तवे डाल रहे हैं और हम इसको तवी डालकर सारा जबरदस्त बना रहे हैं। अब हमारी जमीन बेहतरीन हो जाएगी और हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वाह, इतना जबरदस्त काम हो रहा है। ये तो हमारी जमीन बड़ी जबरदस्त हो गई है। क्या करूं, अब तो बड़ा ही जबरदस्त हो गया है। अभी हम इस पर फसल बीजेंगे और ये आ गई बहुत ही बढ़िया सी मकई का बीज। अब हम भी इसमें मकई का बीज डालकर बड़ी ज्यादा फसल उगाएंगे। चने डाली थी पहले और इसमें अब बीज डाल रहे हैं और अभी हमारे बीज का प्रोसेस जो है कंप्लीट हो गया है। तो चैनल को सब्सक्राइब करो और भी बहुत सारी मजे की वीडियोस देखो मेरे साथ। ओके, अभी हम यहाँ पर पानी आरजी लगा रहे हैं और अभी आपको ट्यूबवेल भी बनाकर दिखाएंगे। वो अगली वीडियो में आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि ट्यूबवेल भी वीडियो भी आपको हम दिखाएं और आप उससे लुत्फानंदोज हो सकें। अभी हमारी फसल उगने लगेगी, उम्मीद है, क्योंकि काफी दिन हो गए हैं। ओ ये हमारी फसल उग गई है। वाह, इतनी जबरदस्त तो किसी की भी नहीं फसल होगी। और नो, यहाँ पर गाड़ी को आग लग गई।